तो हेलो दोस्तों, मेरा नाम है संजीव और आप देख रहे हैं आपका चैनल डिटेक्टिव। आज मैं बताऊंगा कि अगर आपके व्हाट्सएप स्टेटस में साउंड नहीं आती है तो आप क्या करें। ठीक है, सबसे पहले मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। देखिए, इस स्टेटस में साउंड नहीं आ रही है। ठीक है, आपने पहले ओपन करना है, फिर ये बटन है ना, इस पर क्लिक करना है। ठीक है, इस पर साउंड आने लग जाएगी। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।